ये हमें मिला हॉस्टल के बाहर, बेचारा चुपचाप अकेले बैठा हुआ था। और ये है कालू, ये बनाएगा अब इसके लिए घर। तो हम बना रहे इसका घर अभी। ये इसका फर्स्ट डे है यहाँ पे, और इसका नाम रखा है हमने गांठिया, मिस्टर गांठिया। ये घर बन रहा है इसका, बहुत बढ़िया है, अच्छे से। अपने पैर में ना मारियो, ऑक्सीजन के लिए आराम से अपने पैर में ना मारियो, कहीं लेने की देनी न पड़ जाए। ये हमारा छोटा सा मेंबर क्यूट सा अभी सो रहा है, देखो गाइस सो रहा है ये।